ਸ਼ਹੀਦੀ ਜੋੜ ਮੇਲੇ ਤੇ ਆਏ, ਇੱਥੇ ਜਕਾਰੇ ਲਾਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਜਕਾਰਾ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਆਪਾਂ ਸ਼ਹੀਦੀ ਜੋੜ ਮੇਲੇ ਤੇ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ, ਸ਼ਹੀਦੀ ਜੋੜ ਮੇਲੇ ਤੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਵਿਰਾਗ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਨ 'ਚ ਵਿਰਾਗ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਐਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮੇਲੇ ਤੇ ਗਏ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਓ, ਐਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਕੇ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸੰਗਤਾਂ ਐਵੇਂ ਕਈ ਜਕਾਰੇ ਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਭਾਵਨਾ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਰਾਗ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਦਿਲ 'ਚ। ਮੈਂ ਜਿਉਂ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਤਕਰੀਬਨ, 7 ਵਰ੍ਹੇ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗਿਆ, ਮੈਂ ਪੋਹਦਾ ਮਹੀਨਾ ਤਕਰੀਬਨ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੋਹਦਾ ਮਹੀਨਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੀ ਨਾ ਮੰਜਾ ਨਾ ਕੁਰਸੀ ਨਾ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨਾ ਫੱਟੀ ਦੇ ਨਹੀਂ ਬਹਿ ਕੇ ਵੇਖਿਆ, ਪੁੰਜੀ ਪੈਣਾ ਪੁੰਜੀ ਰਹਿਣਾ। ਸਤਿਗੁਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਦਾਤ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਠੀਕ ਆ, ਅਸੀਂ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀ ਨਾਂ ਦੁੱਖ ਦੀ ਘੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ। ਚੌਪਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਠ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੰਕਤੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸੁਖੀ ਵਸੇ ਮੋਰੋ ਪਰਿਵਾਰਾ ਸੇਵਕ ਸਿੱਖ ਸਭੇ ਕਰਤਾਰਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਉਦੋਂ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬਾਹਰ ਚੁੱਕੇ ਸਨ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜੋ ਇਹ ਪੰਕਤੀ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ। ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਜੀ ਇਹੀ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਆ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਿਰ 'ਤੇ ਦਸਤਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾ ਕੇ ਆਉਣ, ਟੋਪੀ ਪਹਿਣ ਕੇ ਨਾ ਆਉਣ। ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਸਤਾਰ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਆਪਦਾ ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਜਿਗਰ ਦਾ ਟੋਟਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਵਾਰੇ। ਪੋਹਦਾ ਮਹੀਨਾ ਜੀ ਵਿਰਾਗ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਵਿਰਾਗ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਹੁੰਦਾ ਲੋਕ ਥੱਲੇ ਸੌਂਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਲਈ ਆਪਣੇ ਲਈ ਵਾਰ ਦਿੱਤਾ, ਤਾਂ ਜੋ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇ ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ। ਕਿੰਨੀ ਕਿਰਪਾ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਫੋਰਨ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੁੰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਜੀ ਕਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭੀੜ ਹੈ ਲੋਕ, ਇੰਨੀ ਠੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਸੰਗਤ ਆਉਂਦੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੰਗਤ ਆਉਂਦੀ, ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਮਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਇੰਨ ਪੁੱਤਰਨ ਕੇ ਸੀਸ ਪਾਰ ਬਾਰ ਦੀ ਹੈ ਸੁੱਤ ਚਾਰ ਮੂਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀਵਿਤ ਕਈ ਹਜ਼ਾਰ। ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਜੀਤ ਤੇ ਜਜ਼ਾਰ ਆਉਣਗੇ। ਇਸ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ, ਇਸ ਟਾਈਮ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਪੋਹ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵਿਰਾਗ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਸੋਗ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਵੱਡੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਵਿੱਚ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸਿੱਖੀ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਅਤੇ ਇਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਲੋਕ ਕਾਫੀ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਵੀ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਬਰ 'ਤੇ ਦਿਖਾਇਆ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਲਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਕਹਿਟ ਆਇਆ ਸੀਗਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਉਸਨੂੰ ਸਬਰ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਫਤਿਹ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਆਏ ਹੋ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ, ਅਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਸ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ? ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਸਹੀ ਗੱਲ ਜੀ, ਪੋਹ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਜੀ ਵਿਰਾਗ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਵਿਰਾਗ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਹੁੰਦਾ ਲੋਕ ਥੱਲੇ ਸੌਂਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਲਈ ਆਪਣੇ ਲਈ ਵਾਰ ਦਿੱਤਾ, ਤਾਂ ਜੋ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇ ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ, ਅਸੀਂ ਹਰ ਸਾਲ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮਨ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ ਕਿ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਪਰਾਂ ਨੇ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਨਾ ਭੁੱਲਣ ਯੋਗ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਬਾਬਾ ਜ਼ੋਰਾਵਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਜੁਝਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਮਾਤਾ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਦੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਪਦੇ 7 ਮੈਂਬਰ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਣੇ ਲਈ, ਦੁਨੀਆ ਲਈ, ਕੌਮ ਨੂੰ ਜਿੰਦਾ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ, ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਜਿਹਦੀ ਕੌਮ, ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਦੇਣ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ। ਕਿੰਨੀ ਕਿਰਪਾ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਫੋਰਨ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੁੰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਜੀ ਕਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭੀੜ ਹੈ ਲੋਕ, ਇੰਨੀ ਠੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਸੰਗਤ ਆਉਂਦੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੰਗਤ ਆਉਂਦੀ, ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਮਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਖਾਲਸਾ।
शहीदी दे दिन चल रहे हैं तो जे आप गल करिए परिवार विछोड़े की सरसा नदी पर गुरु गोबिंद सिंह जी का परिवार जिहड़ा विछड़ गया सीगा ते हुण शहीदी भी होई बच्चों की छोटे साहबजादे की शहीदी हुई वड्डे साहबजादे की शहीदी हुई तुसीं इस बारे किस तरह महसूस करते हो कि इस नूं बयान नहीं किया जा सकता जिवें आप गल की शब्दों के जिन्ना बयान करो जिन्ने गुण आप गुरु गोबिंद सिंह जी के गिण सकते हैं उन्ने ही घट ने पर तुसीं इस चीज़ नूं कितना बयान करना वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी सुखविंदर सिंह भंडारा खाना मैं तो जी इस तरह बयान करदा मैं जो अज मैं 10 साल हो गए तकरीबन 7 ओवर दे लड़ लग्या मैं पौधा महीना तकरीबन घर के पौधा महीना एक दिन भी ना मंजा ना कुर्सी ना पीढ़ी ना फट्टी दे नहीं बह के वेख्या पुंजी पैना पुंजी रहना सतगुर ने सानू बहुत वड्डी दात दित्ती आ ठीक है असी सतगुर दी ना दुख की घड़ी के बच्चे आए हैं छोटे साहबजाद बाबा अजीत सिंह बाबा जुझार सिंह बाबा जोरावर सिंह बाबा फतेह सिंह माता गुजर कौर जी उन्होंने असी दुख की घड़ी के बच्चे आए हैं असं मेला समझ के नहीं आए असं मेला समझ के नहीं आए दुख की घड़ी के बच्चे आए हैं होर कोई किमें भी आपकी भावना ना आया हो पर नहीं मैं आपके दिलों जो भी मेरे नाल आए आ तो असी सारे दुख की घड़ी के बच्चे आए सतगुर संगत को कोई स्नेहा देना चाहते हो जो दर्शक साढ़े देख रहे हैं उन्होंने संगतान जो यही स्नेहा देना चाहते हैं भी उन्होंने हथ बन के बेनती आ एक तो सिर पर दस्तार जरूर ला के आन टोपी पहन के ना आन मेरे सतगुर ने सानू दस्तार दी आपका कला कला जिगर का टोटा साढ़े लिए बारे पर साडे लोग नहीं समझ शहीदियां हुई सिर्फ सिख कौमली हुई जेड़ा कह सकते हैं भी मुगल सरकार वालों क्या गया सी अपना धर्म मनन साहिबजादियां धर्म मनन वास्ते क्या सी पर उन्होंने उस चीज़ को नकार के शहीदी दे दी शहीदी जाम कर ली पर हुण लोग जेड़े अक्सर टाइम के नाल नाल बदलते जा रहे हैं दस्तारा जेड़ियां लोग अक्सर नहीं पहनते सिख कौम के विच हो के भी इस चीज़ को नहीं मनिया जाता भी तुसीं इस चीज़ का सुनेहा देना चाहते हो भी जे सिख कौम तो तुसीं हैगे हो तो साढ़े वास्ते ही सिखी जी उन्होंने कायम रखने वास्ते ही इस शहीदी दी सी तो हूँ लोग जोड़े उस चीज़ तो परे हों हाँ जी हाँ लोग उस चीज़ तो परे होंगे जा रहे हैं पर सतगुर ने तो सारे किसी लिए भी नहीं उन्होंने उन्होंने जुल्म के खातर तलवार चुकी जी उन्हों तो सभी अंबा सब ही बच्चे उन्होंने किसी ने बैर नहीं सी पर ठीक है जी हले भी सतान संगतान यही प्रेरणा करते हैं भी जिन्हें भी बच्चे आ जिन्हें भी सतगुर का वो तो आदर मान कर वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। मेरी संगत को यही बेनती है भी आप श्रद्धांजलि मौके आए हैं शहीदी जोड़ मेले तो आए इतने जकारे लाने का कोई काम नहीं जकारा नहीं लाना चाहिए आप शहीदी जोड़ मेले तो आए हैं जी शहीदी जोड़ मेले तो आए हैं वराग है जी ठीक है मन च वराग रखना चाहिए ये आपां नूं ऐ नहीं गा भी आपां कोई होर मेले तो गए हैं उत्थे खुशियां मनाओ एवें जिवें मन के चलो आप देखते हैं संगत एवें कई जकारे लाई जाते हैं है ना बोले सो निहाल सत श्री अकाल चलो उन्होंने दिल च भावना पर फिर भी मैं ये गल कहना कि उन्होंने वराग रखना चाहिए दिल च भी तां जो आप इत्थे आए हैं इत्थे अपने दिल च वराग चाहिए कि आप शहीदी जोड़ मेले तो आए हैं ये शहीदा की धरती है जिगर के टोटे गुरु महाराज ने अपने लिए वारे आ ते अपना फर्ज इत्थे आओ वाहिगुरु का सिमरन करो ठीक है अपने दिल च वराग रखो तां जो हसण खेडण दा माहौल नहीं गा ये हैगा। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। बाबा जी अज इत्थे शहीदी जोड़ मेला लग्या होया है सब जिहड़ा आपां कह सकदे सभा लगी है लोग दूरों दूरों इतने दर्शन कर आते नतमस्तक हो आते शहीदी को सलाम कर आते तुम इस शहीदी बारे कुछ शब्द कहना चाहते हो। पहला तो जी मैं तो चैनल का बहुत धन्यवाद करता है कि देशों विदेशों के सारे संसार के आप ये मैसेज जरा पहुँचा रहे हो गुरु प्यारी साहब सिंह जी वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। मैं जलंधर तो आया है शहीद बाबा निहाल सिंह गुरद्वारा शहीदा पिंड तल्लन साहब तो महाराज की कृपा ना हर साल ही आप शहीदी पुरब जो कि यह शहीदी पुरब सानू पोह का महीना 6 पोह तो जो गुरु परिवार महाराज का विछड़िया है श्री आनंदपुर साहब तो उस तो बाद 15वां जो शहीदी पुरब हैगा असी कभी भी नहीं सारी जिंदगी तक ही नहीं भुला सकते और असी आण के इत्थे अपने शरदा के फुल भेट करते हैं गुरु महाराज के असी कोशिश करते हैं कि महाराज के जेडे साहबजादे बाबा जोरावर सिंह बाबा फतेह सिंह जी बाबा अजीत सिंह बाबा जुझार सिंह जी माता गुजर कौर महाराज जी महाराज असी वो ठंडे बुरज में जाके महसूस करते हैं कि कितनी ठंड हुण तां कुछ भी ठंड नहीं है उस समय के कितनी ठंड होगी तो महाराज ने किस तरह अपना सारा परिवार जिहड़ा हैगा या श्री आनंदपुर साहब नूं छड्ड दिता जिदा जिदा वाहेगुरु के सिंह शहीद होए है चमकौर साहब के जाके वड्डे साहबजादे बाबा अजीत सिंह जी शहीद होए ने बाबा जोरावर सिंह जी शहीद होए ने मैं इत्थे आप संगतां दे चरणां च बेनती करांगा कि जिहड़ी इह
सूबा सरहद ने सज़ा दिती है। देखो किसी को फांसी की सज़ा लग जाती है, किसी को 20 साल की, किसी को 10 साल की, किसी को किस तरह की सज़ा लगती है, पर यह जी सज़ा हैगी नीह के जिंदिया अपने जींदे जी अपने जीडिया वो निकिया जिंदा जोड़ा है काम उड़ती है यहोजी चीज़ नू सोच के भी, क्योंकि अपना अपने बच्चों किस तरह प्रोटेक्ट करके रखते हैं, किस तरह संभाल के रखते हैं, अपने बच्चों खरोच तक नहीं आने देते। जे जिनी आप गुणा की तारीफ करिए उन्नी घट है श्री गुरु गोबिंद साहब जी की। उन्होंने अपना सारा परिवार जोड़ा वार दिता इस शहीदी के सरसा नदी के विछोड़े विच पूरा परिवार जोड़ा विछड़ गया, तो उस तो बाद शहीदी जी छोटे साहबजादे की, पर इन्ना व्डा कुर्बानी उन्होंने दी एक सरबंस दानी जेडे आप उन्होंने कहने भी हाँ भी दशमेश पिता इन्नी वड्डी कुर्बानी करती, तो एक बारी भी उन्होंने इस चीज़ को जताया नहीं भी मैं कौम लिए इस चीज़ को कुर्बानी करती है। हुण लोग जेडे ने दर्शन करन आते हैं जरूर भावना दे नाल, पर कितने ना कितने इस चीज़ की कह सकते आप प्रचार सही ढंग नहीं किया जाता कि वड्डी महानता इस शहीदी की है। गुरु प्यारे साध संघ जी, वह आप साध संगत देखते हो लखां की गिनती दे इस वे संगत जिहड़ियां नतमस्तक हो रही गुरु प्यारे महाराज ने जिस वेले अपने चौपाई साहब का पाठ श्री भपौर साहब की पवित्र धरती से उचारण किया। चौपाई साहब के पाठ के एक पंक्ति आती है, सुखी वसे मोरो परिवारा सेवक सिख सभे करतारा। महाराज का उदो सारा परिवार बार चुके सन, तो फिर भी महाराज ने अपने जो ये पंक्ति उचारण की, बाद अपने सिखा ने पूछा कि महाराज किहड़े परिवार की गल हो, सुखी वसे मोरो परिवारा सेवक सिख सवे करतारा। महाराज ने फिर महाराज ने अपने वालों हाथ करके कहा श्री दमदमा साहब की धरती ते गई। महाराज ने कहा है इन पुत्रन के शीस पर वार दिया सुत चार चार मुआ, तो क्या हुआ जीवित कई हजार। अज जे महाराज ने कहा ही मेरे जीते जीजार आने, जेडे मेरे जीते जीजार अज भी गुरु महाराज के चरणों में सोने दस्तारे सजा के, सोने दुमाले सजा के, सोहनिया पग्गां सजा के आते हैं, वो गुरु महाराज के जीते जीजारा नालों वध के प्यार करते हैं गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी। तो गुरु प्यारो ये तो जग में उडम काट गया विरले कई के, जिहड़ा सिंह हुंदा वो सिंह इज किंग, शेर जिहड़ा जंगल दे विच राजा जिहड़ा हैगा शेर मन्निया गया। गुरु महाराज ने सानू सिंह होण दा माण है, आई एम प्राउड ऑफ सिंह, सिंह इज किंग। इस करके आपां बहुत वड्डे भागां वाले हाँ कि गुरु महाराज की कृपा नाल सानू सिखी जिहड़ा हैगा जन्म मिलिया है, और खास करके सानू पंजाब की धरती ते जिहड़ा जन्म होया है साडा। असीं ये सारे ही गुरुधामां दे दर्शन दारे करके गुरु महाराज नू नतमस्तक हुंदे आ। वाहिगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। तो तुसी सुने भी लोग जड़े ने इत्थे जो दर्शन कर आते हैं उन्होंने मूहों शब्द ही उन्होंने सुने भी किस तरह किस भावना के नाल इत्थे लोग लखां की गिणती दे विच दर्शन कर आते हैं, नतमस्तक कर आते हैं, तो एक माण महसूस करते इस कौम का हिस्सा बन के, क्योंकि इस कौम के जे आप गल करिए श्री गुरु गोबिंद सिंह जी की जो गल करिए गुणा की तारीफ जिन्ना समुंदर वगू गुणा की तारीफ है कि समुंदर खाली नहीं हो सकता, तो उदा ही उन्होंने तारीफा के फुल जड़े ने बिल्कुल भी खाली नहीं हो सकते, क्योंकि उन्होंने अपने परिवार को पूरी तरह पूरा परिवार जिहड़ा कुर्बान कर दिता सिर्फ साडी सिख कौम लई। तो इदा लोग जिहड़े अपनी भावनावां लैके आंदे, तो एक सुनेहा जिहड़ा दिता जांदा भी जे छोटे साहिबजादे श्री गुरु गोबिंद सिंह जी ते अपने जिन्ने भी गुरु ने उन्हां सब ने साडे वास्ते बहुत बहुत वड्डियां कुर्बानियां दित्तियां ने, ते सिर्फ एक सिख कौम नू जिंदा रखण वास्ते सिख कौम दे विच एक जज्बा जगाउण वास्ते। ते हुण जे मैं एक यही सुनेहा साडे चैनल राही संगत नू भी दित्ता जांदा है भी जिन्ने भी सिख कौम दे हैगे है दस्तार सजांदे ने ओह इसे तरह अपने सिख कौम नू अपनी सिक्खी नू इसे तरह कायम रखण, क्योंकि कुर्बानियां बहुत वड्डियां ने जो सिर्फ साडे लई ने, किसी होर लई नहीं, सिर्फ साडे लई इह कुर्बानियां कीतियां गईआं सीगीआं। ते इसे तरह जिहड़ा आपां सिक्खी कौम नू कायम रखणा है, क्योंकि कुर्बानियां दी कीमत जिहड़ी है इसे तरह आपां चुका सकदे आ, उहनां दा देणा नहीं दे सकदे पर उहनां दी कुर्बानी नू शहादत नू इसे तरह आपां सलाम कर सकदे आ। ते होर वधेरी अपडेट लई तुसीं देखदे रहो लुधियाना टाइम्स, कैमरामैन दीपक दे नाल मैं प्रवलीन कौर।